यहाँ पे टॉयलेट किधर है जानते हो क्या? टॉयलेट तो इस तरफ होगा, पता नहीं। वहाँ है क्या? आप बुरा मत मानना है। भैया आप लोग यहाँ के हैं? हाँ क्या हुआ? टॉयलेट किधर है पता है क्या? तो उनसे पता करो ना, नहीं होगा। हम लोग को पता नहीं। उनसे पूछो ना यार। ओके। बता सकते हैं यहाँ बाथरूम कहाँ होगा? हाँ सर। एक्सक्यूज मी, आप बता सकते हो कि यहाँ टॉयलेट किधर है? आगे में है। यहाँ पे टॉयलेट किधर है? अंदर है ना? अच्छा। एक्सक्यूज मी, यहाँ पे कोई टॉयलेट है क्या? पता नहीं है। किसको पूछूं? लड़के लोग। हेलो। एक्सक्यूज मी, आप बता सकते हो कि यहाँ टॉयलेट किधर है? आगे में है। अब भैया टॉयलेट किधर है पता है आपको? टॉयलेट नहीं सुनना। भैया अब बता सकते हो यहाँ पे बाथरूम कहाँ है? वो उधर उस तरफ है एकदम, वो जो वाइट वाला दिख रहा है ना, हाँ वहाँ पे। एक्सक्यूज मी, यहाँ पे बाथरूम कहाँ है? इस साइड ना।
गाइस आखिर मिल ही गया टॉयलेट। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिए और साथ ही शेयर भी कर दीजिए। अब मुझे आराम से करने दो भाई, बस कर, अरे बंद कर यार।